हे गाइस, तो आज आपके लिए लाए हैं एक ग्राइंडर जो हमें 904 रुपये का पड़ा। तो चलिए देखते हैं ये किस तरह से काम करता है। इसके अंदर एक और बॉक्स है, देख सकते हैं। इसमें आपको बताया गया है कि 500 वॉट 350 डे वारंटी वगैरह, जो इसका ये सही मार्क और इसकी कंपनी का नाम। तो ये इस प्रकार से है, देखिएगा। इस ठीक ठाक है, अच्छी खासी। 1 2 3 चलिए अभी स्टार्ट करके देखते हैं। इसमें शायद इसके बॉक्सेस हो गए जो भी इसमें लगेंगे। ओह वाह, नाइस। 3 कप कुल मिला के। तो इसमें हम आपको कुछ पीस के भी बताएंगे। इसका जो अंदर वाला भाग है ये कुछ अलग ही तरीके का है। तो हमारे पास पीसने के लिए कुछ और नहीं है, तो हम इन्हीं को पीस देते हैं। तो यहाँ पे कल हो लोगी है, आज लाइट ही नहीं है यहाँ पे। तो हम शाम के टाइम उसको पीस के बताएंगे। तो वीडियो काट काट के 2 पार्ट में बनेगी। 5 बजे तक तो लाइट आएगी नहीं। तो चलिए शाम को देखते हैं अभी।